हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल टेक्निकल एडवाइस। आज मैं आप लोगों से बात करूंगा INS विक्रांत के बारे में, जो भारत का फर्स्ट स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर है। भारत का समुद्री सीमा काफ़ी बड़ा है। भारत तीनों ओर से हिंद महासागर से घिरा हुआ है, जिसके कारण भारत को अच्छा एयरक्राफ्ट कैरियर का सख्त ज़रूरत है और चाइना का बढ़ता हुआ दबाव भी एक कारण हो